नमस्कार दर्शक बंधु प्रवास टी चैनल रे आपण मानक स्वागत। आज पाणीपाग सूचना विषय जानवा पूर्व वीडियोटी को लाइक करी चैनल टी सब्सक्राइब कर दिंतु और पाखरे थिबा बेल आइकन टी ऑन कर दिंतु जहाँ फल आपन पाखक सब नोटिफिकेशन पहुंची पारिबो। आपन को एतिक अनुरोध प्रथम शेष पर्यंत देखंतु जहाँ फल सब किछि टिकी निकी करी जानि पारिबे। तो चलंतु चलिया आज खबर ऊपर नजर। आसंता 31 तारिख में पुणे एक घूर्णिबलय सृष्टि होपे पश्चिमबंग और ओडिशा उपकूलवर्ती अंचल एक घूर्णिबलय प्रभाव में राज्य में बढ़िया वर्षा। तेज आसंता 2 तारिख जाए अनेक स्थान में प्रबल वर्षा होली जलवायु और परिवेश केन्द्र निर्देशक डॉक्टर शरद साहू कहते। तेज आसंता 30 तारिख राज्य में विस्तृत अंचल वर्षा होली भारतीय पाणीपाग विभाग तथा IMD पूर्वानुमान करिछि। पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान अनुसार 29 और 30 तारिख में मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ बालेश्वर भद्रक और जाजपुर प्रबल वर्षा होपे। आसंता 31 रे बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जयसिंहपुर सुंदरगढ़ केन्दुझर अनुगुल मयूरभंज ढेंकानाल देवगढ़ मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा कलाहांडी और कंधमाल रे प्रबल वर्षा संभावना अच्छी। तेज आसंता 1 तारिख में भी आभ्यंतरीण ओडिशा समेत उपकूल ओडिशार अनेक स्थान में वर्षा होपे। तो रविवार हीराकुद डैम 20टी गेट खोली। एथिपाई महानदीर तलमुंडरे नदीर जलस्तर बढ़िबो। एथिपाई सतर्क रहिबाकु संपुक्त जिल्लापाल मानकु स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर निर्देश देछंती। नदी भीतर को कहीं न जीवाकु परामर्श देइछंती। सेहि बोली कोनोसी घटना को एड़ाइबाकु जिल्लापाल विपर्यय परिचालना केन्द्र तथा जिला विपर्यय परिचालना केन्द्र खोलिबा सह लोकन को सचेतन करने को जिला प्रशासन को निर्देश दिया। उत्तर छत्तीसगढ़ और तार संलग्न अंचल एक घूर्णिबलय सक्रिय रही। गत 24 घंटा नयागढ़ रणपुर में 112 मिमी वर्षा होती। नवरंगपुर रायघर में 110 मिमी कलाहांडी कोकसरा रे 80 बरगढ़ भटली रे 75 नवरंगपुर झरीगाँ रे 75 मिमी वर्षा होइछि। तेबे एमिति लेटेस्ट खबर पाइबा आम चैनल सहित जड़ित रुहतु एवं वीडियो नुआ आसते वीडियो लाइक करी चैनल टी सब्सक्राइब कर दिंतु।